आज हमारे चैनल पे हम खांसी के बारे में बात करने वाले हैं। हमारे चैनल पर सेहत से रिलेटेड सीधी और सरल बातें जानने को मिलती है, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ और जानते हैं एलोपैथी और आयुर्वेद दोनों में क्या फ़र्क है खांसी के इलाज में और लक्षणों में। तो देखते हैं। आयुर्वेद मानता है कि खांसी वात पित्त कफ के असंतुलन के कारण होती है शरीर में। इसको संतुलित करने के लिए कुछ आयुर्वेद के नुस्खे बताए गए हैं, जिसको अब देख लेते हैं। तुलसी और अदरक का काढ़ा तो संक्रमण से लड़ता है। शहद और अदरक का रस सूखी खांसी में रामबाण है। और हल्दी का दूध रात में पीने से वो संक्रमण से लड़ता है और आराम देता है। मुलेठी की चाय गले की खराश के लिए फायदेमंद है। आयुर्वेद के नुस्खों के कोई साइड इफेक्ट नहीं होते, इसलिए इनका उपयोग आप घर में कर सकते हैं।